तो सबको गुड मॉर्निंग। हम लोग आज संतरा तोड़ेगा। हम लोग रीना बस्ती पहुंच गए। देखो कितना फोगी है। पहले हम लोग उधर मेरे ससुर का घर में हम लोग कुछ सामान पहुंचाया है। उसके बाद हम लोग अभी बागान आए हैं। हमें भैया लोग 4 तो है, 1 हफ्ता 2 हफ्ता जैसे हो गया। वो लोग को बागान सफा करने दिया था। उसके बाद हम लोग आज संतरा भी तोड़ेगा। ये पूरा देखो संतरा बागान है। यहाँ में भी रीना बस्ती में हम लोग का यहाँ में सबसे ज़्यादा संतरा है। और एक मिथुन बच्चा भी है। मिथुन कान्ने खाता वाला है, नया से पैदा किया। पूरा है हमें ज़्यादा तो संतरा बागान ही है। हम लोग का ये अपर में सबसे ज़्यादा संतरा वाला जगह जो सीधो एक हो गया। उसके बाद रीना, सिपू में भी है थोड़ा, लेकिन इतना नहीं है सिपू में। रीना और ये में सबसे ज़्यादा है। ये देखो पूरा संतरा बागान है। संतरा बागान बहुत बड़ा है यहाँ का बागान। इधर का तो इसको तोड़ दिया लग रहा है। संतरा लोग को तोड़ चुका है। पूरा पीछे फोगी फोगी है, कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा। अभी हम लोग को संतरा दिखाएगा। हम लोग ये पहाड़ का ऊपर उठ गया और ऊपर जाना है। ये देखो पूरा है हमें संतरा ही संतरा है। ये देखो इतना ज़्यादा संतरा है, देख रहा है ये। ये सब संतरा देखो। पूरा सब संतरा ही संतरा है। इतना ज़्यादा संतरा है, बहुत बड़ा है संतरा बागान।